वहाब कश्मीरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल वाले आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप अल्लाह ताला के फजल और करम से खैर व खैरियत से होंगे। जी व्यूवर, आज की जो वीडियो है मतलब कि आज जिस प्रोडक्ट की वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं, ये है जी 20 वोल्ट की प्योर कॉपर में बनाई की इंको कंपनी की जापानी ओरिजिनल ड्रिल, जिसमें आपको 2 बैटरियां प्लस कुछ बिट्स वगैरह देखने को मिलेंगी। बैटरियों की चार्जिंग और डिस्चार्जिंग की बात करूं तो चार्ज होने में तकरीबन 2 से 2.5 घंटे में ये चार्ज हो जाती हैं और डिस्चार्ज करने में आपको 6 से 7 घंटे लग जाएंगे। वेट इसका बहुत ही कम है, आप इसको उठाकर बहुत ही आसानी से आप अपना काम निपटा सकते हैं। पूरे पाकिस्तान के साथ साथ पूरे आज़ाद कश्मीर में होम डिलीवरी की सहूलत हमारे पास मौजूद है। और जो भाई लेना चाहता है, दिए गए नंबर पर आप हमें कॉल या मैसेज या व्हाट्सअप कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर देना। लाइक करना कोई ज़रूरी नहीं होता, सिर्फ दोबारा आपके लिए एक नई वीडियो बनाने के लिए दिलचस्पी पैदा हो जाती है। और अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल वाले आइकन पर ज़रूर क्लिक करना ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सॉरी वीवर, मैं इसकी कीमत बताना भूल गया। वीवर, इस ड्रिल की कीमत है 11,400 रुपये। आप अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफ़िज़।